कभी आपने एक तरफ गौर किया है, इस तरफ तवज्जो दी है कि आजकल गन्नम की कटाई का मौसम अपने उरूज पर है और उधर से बारिशों की भी उरूज शुरू है। क्या हमने कभी गौर किया है कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से जब पूछा गया कि अल्लाह ताला हमें बता दे आप कि नाराजगी का निशानी क्या होगी और खुशी की निशानी क्या होगी आपकी, कि आप अवाम उन्नास से राजी हैं या नाराज हैं। तो अल्लाह ने फरमाया था कि ए मूसा, कौम को बता दो कि जब मैं बेवक्त बारिश दूंगा तो समझ लो कि मैं नाराज हूं, और जब मैं वक्त पर बारिश दूंगा तो समझ लो कि मैं आपसे राजी हूं। तो आजकल आप देख रहे हैं कि हमारा हाल क्या है। हमें इस तरफ जरूर तवज्जो भी देनी चाहिए कि क्या अल्लाह हमसे राजी है या नाराज है। और राजी करने के बेशुमार तरीके हैं कि हमारे पड़ोस में भूखा बंदा बैठा रहता है और हम उसकी खबरगिरी नहीं करते, उसको रोटी तक नहीं पहुंचाते, उससे पूछते तक नहीं है, तो फिर कैसे अल्लाह ताला हमसे राजी हो जाएगा। और